मिसवाक इस्तेमाल करने के 3 फायदे। मिसवाक इस्तेमाल करने से मेमोरी इंप्रूव होती है, आईसाइट स्ट्रॉन्ग होती है और गम्स हेल्दी होते हैं। मिसवाक इस्तेमाल करने से रिज्क में बरकत आती है। जो नमाज मिसवाक इस्तेमाल करके पढ़ी जाए उसका सवाब 70 गुना ज्यादा बढ़ जाता है। हदीस में मिसवाक के और भी बहुत सारे फायदे बयान किए गए हैं। मिसवाक ना सिर्फ एक सुन्नत है बल्कि हमारे डेंटल हाइजीन के लिए बहुत फायदेमंद है। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा मिसवाक